ओके, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि हार्ट बीट कैसे करता है, तो शायद सबसे पहली चीज़ आप यही बोलेंगे कि धक धक, या फिर इसको अगर हम और टेक्निकल लैंग्वेज में अगर आप बात करेंगे तो शायद आप बोलेंगे लब डब, राइट। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हार्ट साउंड्स की। तो हेलो एंड वेलकम बैक टू नर्सिंग कॉन्सेप्ट्स बाय तिशा। तो आज की इस वीडियो में चलिए हम बढ़ते हैं और हम बात करेंगे डिफरेंट हार्ट साउंड्स के बारे में। जब हम हार्ट साउंड्स की बात करते हैं उसका बेसिक मतलब शायद यही निकलता है कि हार्ट का क्या साउंड है। जब हार्ट बीट कर रहा है तो उसका साउंड कैसे आ रहा है और क्यों आ रहा है। तो इस हार्ट साउंड्स को समझने के लिए आई गेस इट इज वेरी एसेंशियल फॉर अस टू हैव अ क्विक रिव्यू ऑफ द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड। तो आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे एक पिक्चर लगा हुआ है, वो थोड़ा एनिमेटेड है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, उससे आई गेस आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि जब हम सर्कुलेशन ऑफ ब्लड की बात करते हैं तो सबसे पहले डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सुपीरियर और इंफीरियर वेना केवा के थ्रू कहाँ एंटर करता है, इनटू द राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट। और राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट के बाद ट्राइकस्पिड वाल्व जब ओपन होता है तब वो ब्लड एंटर करेगा किसमें, राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल्स के यही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वाल्व ओपन होने की वजह से कहाँ एंटर करेगा, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू किसमें जाएगा, लंग्स में। लंग्स में प्यूरिफिकेशन होगा, प्यूरिफिकेशन होके डीऑक्सीजनेटेड कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सीजनेटेड में, और फिर वो कहाँ एंटर करता है, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम से बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू जाएगा वो लेफ्ट वेंट्रिकल में, एंड इवेंचुअली लेफ्ट वेंट्रिकल से अगेन आयोटिक वाल्व ओपन होगा और ये ब्लड पूरे बॉडी में थ्रू दी आयोटा डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। सो दैट इज हाउ द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड टेक्स प्लेस। अब ब्लड जब इस हार्ट में फ्लो कर रहा है सुपीरियर वेना केवा के थ्रू यानी पल्मोनरी सर्कुलेशन के थ्रू, एंड जब लंग्स से आने के बाद जब वो आयोटा तक पहुंचता है, तो ये जो पूरा सर्कुलेशन है इस समय हार्ट में कुछ वाल्व्स होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं कार्डियक वाल्व्स। ये कार्डियक वाल्व्स को आप समझने के लिए एक सिंपल टर्म याद रख सकते हैं, जैसे हमारे घर में दरवाजे होते हैं, राइट, गेट्स होते हैं, उसी तरीके के हार्ट के अंदर कुछ गेट्स प्रेजेंट है या जिन्हें हम वाल्व्स बोल सकते हैं। जब ये वाल्व्स ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं तो एक साउंड प्रोड्यूस होता है एंड दैट इज नोन एज हार्ट साउंड। तो पूरे कार्डियक साइकिल के समय जब ये कार्डियक वाल्व्स ओपन होंगे एंड कार्डियक वाल्व्स क्लोज होंगे, घर का दरवाजा भी हम जब खोलते हैं और बंद करते हैं एक साउंड प्रोड्यूस होता है, राइट। सिमिलरली हार्ट में भी सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है, तब प्रोड्यूस होते हैं हमारे हार्ट साउंड। तो हार्ट साउंड्स कब प्रोड्यूस होते हैं, बिकॉज ऑफ द ओपनिंग एंड क्लोजर ऑफ द हार्ट वाल्व्स या फिर कार्डियक वाल्व्स के ओपनिंग और क्लोजर की वजह से। अब इस पिक में आपको क्लियर नजर आ रहा होगा यहाँ पे साइड में कि किस तरीके से लब और डब, जो सबसे कॉमन हार्ट साउंड्स हम सुनते हैं, S1 जिसे बोलते हैं दैट इज नोन एज लब, S2 जिसे हम बोलते हैं दैट इज नोन एज डब, ये यूजुअली दो ही सुनने में आते हैं बहुत ज्यादा। इसके अलावा दो और हार्ट साउंड्स हैं S3 एंड S4, उसको हम आगे वीडियो में कंटिन्यू में सीखेंगे। तो आपको पिक्चर में क्लियर दिखाई दे रहा होगा कि S1 कुछ हार्ट वाल्व्स यानी कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स जिसमें दो वाल्व्स आते हैं, जब वो ओपन हो रहे हैं तो लब प्रोड्यूस हो रहा है। जब दूसरे जो दो वाल्व्स है सेमीलूनर वाल्व, जब वो क्लोज होते हैं तो डब साउंड प्रोड्यूस होता है। ओके, अब अगर हम जरा इन वाल्व्स की कहानी को थोड़ा सा डिस्कस करें तो आपको पिक्चर में क्लियर नजर आ रहे होंगे, चार वाल्व्स को मैंने लेबल करके यहाँ पे डाला हुआ है, जिसमें ऊपर आपके लिए मेंशन्ड है aortic valve एंड द अदर वन इज pulmonary valve। तो aortic valve एंड pulmonary valve को टुगेदर दे आर नोन एज सेमीलूनर वाल्व। याद रखिएगा हार्ट में चार वाल्व्स होते हैं, जिसमें से ये पहला है जिसको हम बोलते हैं सेमीलूनर वाल्व। सेमीलूनर वाल्व दो टाइप के होते हैं। सबसे पहला aortic valve जो कि हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ लेके जाता है, टू द आउटा ऑफ द हार्ट, टू आउट ऑफ द बॉडी, नॉट हार्ट, आउट ऑफ द बॉडी, एंड फिर पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है। दूसरा सेमीलूनर वाल्व प्रेजेंट दैट इज नोन एज पल्मोनरी वाल्व, जो कहाँ प्रेजेंट होता है, राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में, जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलाउ करता है पल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है, जो कि लेके जाएगी फिर लंग्स में। इसके अलावा दूसरे टाइप ऑफ वाल्व्स आर नोन एज एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। एट्रियम और वेंट्रिकल, हार्ट में चार चेंबर्स होते हैं, ऊपर दो एट्रियम नीचे दो वेंट्रिकल्स, तो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। तो दो टाइप के अगेन ये राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होता है ट्राइकस्पिड वाल्व। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होता है बाइकस्पिड वाल्व विच इज ऑल्सो नोन एज मिट्रल वाल्व। तो आपकी स्क्रीन पे ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वाल्व लिखा हुआ है, आप मिट्रल वाल्व से कंफ्यूज मत होना, मिट्रल वाल्व इज जस्ट द अनदर नेम फॉर द बाइकस्पिड वाल्व। अगेन इस पिक्चर में भी मैंने सर्किल करके रखा हुआ है चारों वाल्व्स जिनकी पोजीशन आप क्लियरली दे सकते हैं। पल्मोनरी वाल्व है, ट्राइकस्पिड वाल्व, मिट्रल वाल्व विच इज ऑल्सो नोन एज बाइकस्पिड वाल्व एंड द aortic वाल्व। ठीक है, तो ये हो गई बेसिक डिस्क्रिप्शन अबाउट द वाल्व्स एंड द सर्कुलेशन।
अब बात करते हैं फटाफट से अपने हार्ट साउंड्स की। तो देयर आर टोटल 4 हार्ट साउंड्स इन विच आर प्रोड्यूस्ड बाय द हार्ट, ठीक है। अब जब हम कार्डिक साइकिल में 2 टर्म्स भी हमें सीखना की जरूरत है इससे पहले कि हम हार्ट साउंड्स के बारे में बात करें। तो जब कार्डिक साइकिल की बात करते हैं तो एक पूरा कार्डिक साइकिल में 2 फेजेस आते हैं, सिस्टोल एंड डायस्टोल। आप ब्लड प्रेशर भी आपने सुना होगा, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो ये जो सिस्टोलिक है और ये जो डायस्टोलिक है, मेरे हैंड के मूवमेंट से आप समझ गए होंगे। सिस्टोल यानी कि सिस्टोलिक, सिस्टोलिक का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि जब एट्रियम्स या फिर वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, किस लिए? ताकि ब्लड को वो आगे पास ऑफ कर सके, दैट इज नोन एज सिस्टोल। डायस्टोल, डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्स होना। जब एट्रियम या फिर वेंट्रिकल डायस्टोल मोड में होते हैं, रिलैक्सेशन मोड में होते हैं। क्यों रिलैक्सेशन मोड में? ताकि उनमें ब्लड की फिलिंग हो सके। जैसे कि एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल मतलब एट्रियम्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। क्यों कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं? ताकि एट्रियम से ब्लड कहाँ एंटर करे? वेंट्रिकल्स में। सिमिलरली वेंट्रिकुलर सिस्टोल यानी वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। क्यों कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं? ताकि वेंट्रिकल से ब्लड आगे मूव हो, या तो अओर्टा में या फिर यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी में। सिमिलरली डायस्टोल, एट्रियल डायस्टोल, डायस्टोल मतलब होता है रिलैक्सेशन फेज। एट्रिया जो है वो डायस्टोल रिलैक्सेशन फेज में है, ताकि सुपीरियर इंफीरियर वेना की वजह से ब्लड आए राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम की फिलिंग हो सके। या फिर लेफ्ट साइड की अगर बात करेंगे तो पल्मोनरी वेन के थ्रू ऑक्सीजनेटेड ब्लड आए लेफ्ट एट्रियम में, वहां पे एट्रियम की फिलिंग हो सके। अब ये आप याद रखना, राइट साइड ऑफ द हार्ट हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए रिस्पॉन्सिबल है, सर्कुलेशन के लिए, एंड लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट ऑक्सीजनेटेड ब्लड के लिए। अब ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी दिमाग से निकाल दो कि भाई पहले राइट साइड वाला काम करेगा फिर लेफ्ट साइड वाला। नो, बोथ द थिंग्स टेक्स प्लेस कंटिन्यूअसली, पैरेलली चल रहे हैं। जहां पे राइट एट्रियम की फिलिंग हो रही है डीऑक्सीजनेटेड से, सिमिलरली एट द सेम टाइम ऑक्सीजनेटेड से फिलिंग हो रही है किसकी? लेफ्ट एट्रियम की। तो दोनों साइड का हार्ट का दोनों साइड का सर्कुलेशन साइमल्टेनियसली कह लीजिए बिल्कुल पैरेलली साइड बाय साइड चलता है, ठीक। अब हम सर्कुलेशन में डिटेल में नहीं जाएंगे, हम वापस आते हैं अपने इन हार्ट साउंड्स की तरफ। तो हार्ट साउंड्स को भाई सुनेंगे कैसे? तो अभी मैंने बताया 4 हार्ट साउंड्स होते हैं, S1, S2 जो कि लब और डब है। इसके अलावा दो और आते हैं, दैट आर नोन एज S3 एंड S4। और S3 एंड S4 भाई हम कभी कभी हार्ट साउंड सुनने के लिए अपना कान लगा लेते हैं चेस्ट के पास, या फिर अपना हाथ रख के सुनने की कोशिश करते हैं, स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। तो S1 एंड S2 तो कोई भी किसी को भी इजीली सुनाई दे जाता है, वो नॉर्मल हार्ट साउंड है कह लीजिए, या बहुत इजीली ऑडिबल हार्ट साउंड है। इसके अलावा 2 और आते हैं। तो हार्ट साउंड सुनने के लिए हम यूजुअली स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं। अब यहाँ पे पिक्चर में आपको फिर से दिख रहा होगा, जब हम स्टेथोस्कोप की बात करते हैं तो स्टेथोस्कोप में 2 एरियाज होते हैं, डायफ्राम और बेल। तो पिक्चर में आपको डायफ्राम और बेल का भी डिस्क्रिप्शन है, अगर किसी को नहीं पता है कि डायफ्राम क्या होता है, बेल क्या होता है। तो जब हम डायफ्राम की बात करते हैं तो डायफ्राम हाई फ्रीक्वेंसी या हाई पिच साउंड्स को सुनने में हेल्प करता है। तो हाई पिच साउंड्स कौन से होते हैं या हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स कौन से होते हैं? S1 या S2, जिसको हम एओर्टिक या पल्मोनिक मर्मर्स भी बोल सकते हैं, ये भी उससे सुनाई दे सकता है। S3 और S4 हमें किससे सुनाई में देगा? थ्रू द बेल ऑफ द डायफ्राम। अब बेल ऑफ द डायफ्राम लो फ्रीक्वेंसी कह लीजिए लो पिच साउंड सुनने में हेल्प करता है। S3 एंड S4 या फिर मिट्रल स्टेनोसिस मर्मर। तो मिट्रल स्टेनोसिस मर्मर कैसे सुनेंगे हम? बेल ऑफ द डायफ्राम से। एओर्टिक या पल्मोनिक मर्मर्स हम कैसे सुनेंगे? थ्रू द डायफ्राम ऑफ द व्हाट इज दैट स्टेथोस्कोप से। और S2 और S1 डायफ्राम से, S3 और S4 बेल से। ये बिल्कुल याद रख लेना, ठीक है। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़े, फटाफट से ये एक ऑडियो क्लिप आपके लिए चला रहे हैं यहाँ पे, फटाफट से सुन लो इस ऑडियो क्लिप को। ओके, तो आई गेस आपने ऑडियो क्लिप सुन लिया है, आपको समझ में आ गया होगा कि ये तो हार्ट की नॉर्मल रिदम है, नॉट द रिदम इज रॉन्ग वर्ड, नॉर्मल साउंड है, धक धक करके जो प्रोड्यूस होता है, राइट। तो बात करते हैं पहले हार्ट साउंड की, दैट इज नोन एज S1, जिसको हम लब के नाम से भी हम टेक्निकली सुनते हैं, मेडिकली जो टर्म इसके लिए यूज होता है दैट इज नोन एज लब। तो ये भाई ये लब साउंड प्रोड्यूस कब होता है? तो लब साउंड इज प्रोड्यूस एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। जब हमारे वेंट्रिकल सिस्टोल में यानी कॉन्ट्रैक्शन फेज में जाते हैं, वेंट्रिकल्स का जब सिस्टोल स्टार्ट होता है तब प्रोड्यूस होता है लब साउंड यानी कि S1 साउंड। और ये क्यों जनरेट होते हैं? ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स। याद रखना, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स कौन से की बात हो रही है यहाँ पे? ट्राइकस्पिड वाल्व और दूसरा बाइकस्पिड विच इज ऑल्सो नोन एज मिट्रल वाल्व। तो जब ये ट्राइकस्पिड और मिट्रल वाल्व का क्लोजर होगा, जब इनका क्लोजर होगा तो वेंट्रिकल सिस्टोल में कॉन्ट्रैक्शन में जाएंगे एंड तब साउंड प्रोड्यूस होता है, दैट इज नोन एज लब साउंड।
इसका टाइम ड्यूरेशन की बात करें, कितनी देर के लिए लब साउंड प्रोड्यूस होता है, तो देन दैट इज, इसका एक रेंज में बात करें तो 0.09 से लेके 0.16 सेकेंड्स तक, और ऑन एवरेज उसको हम 0.14 सेकेंड्स की बात करते हैं, ये सबसे ज़्यादा सुनाई देता है। ओके, अब इस लब साउंड या फिर S1 साउंड का कुछ सिग्निफिकेंस भी है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ये क्या इंडिकेट करता है? ये लब साउंड इंडिकेट करता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ये तो पहले बात हो गई। दूसरी बात, ये लब साउंड के थ्रू हम हार्ट की जो लेयर होती है मायोमेट्रियम की कंडीशन को असेस करते हैं। तीसरी बात, ये लब साउंड के थ्रू जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है उनका कंप्लायंस है, उनकी फंक्शनिंग कैसी है, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, उस चीज को हम असेस करते हैं। दैट इज वाई S1 साउंड इज इंपॉर्टेंट। चलिए बढ़ते हैं हम दूसरे हार्ट साउंड की तरफ, दैट इज नोन एज S2 साउंड विच इज ऑल्सो नोन एज डब साउंड। तो लब हमने पढ़ लिया, अब हम डब की बात करते हैं। तो डब साउंड जो है वो बहुत ज्यादा शार्प है और शॉर्ट है, यानी कि बहुत कम सेकेंड्स के लिए होता है और थोड़ा शार्प है, लब से ज्यादा थोड़ा शार्प रहता है। अब ये कब होता है? लब साउंड कब था? बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू होते हैं तब आता है लब साउंड। जब वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्शन का एंडिंग पीरियड होता है, यानी कि एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे आता है डब साउंड। अब ये भी क्यों जनरेट होते हैं? ये जनरेट होते हैं ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमी लूनार वाल्व्स। अब सेमी लूनार वाल्व्स अभी जैसे मैंने आपको बताया कौन से थे, पल्मोनरी वाल्व एंड द एओर्टिक वाल्व। तो जब इनका क्लोजर होता है तब प्रोड्यूस होता है हमारा डब साउंड, ठीक है। इसका ड्यूरेशन कितना हो गया? 0.11 सेकेंड्स। तो ये थे हमारे लब एंड डब साउंड। और सॉरी, इसका S2 यानी डब साउंड का एक और सिग्निफिकेंस की बात करें तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है? ये इंडिकेट करता है एंड ऑफ सिस्टोल एंड बिगिनिंग ऑफ डायस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड फिर डायस्टोल यानी रिलैक्सेशन फेज को इंडिकेट करता है। इस डब साउंड के थ्रू हम असेस करते हैं फंक्शनिंग कह लीजिए, कंप्लायंस कह लीजिए, किसका? सेमी लूनार वाल्व्स का। तो ये थी S1 S2 की कहानी। एक बार फिर से हम आपको ये सुना देते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा लब एंड डब का साउंड कैसा होता है। ओके, तो ये तो आपने नॉर्मल S1 S2 जो हमें नॉर्मली सुनाई देता है वो आपने सुन लिया। अब एक और क्लिप हम आपको सुनाएंगे, उसको जरा ध्यान से सुनना, उसमें आपको क्लियर होगा कि तीसरा साउंड भाई कैसा सुनाई देता है। तो लेट्स लिसन टू द S3 साउंड, इससे पहले कि हम आगे पढ़ें। ओके, तो अभी जस्ट आपने जो क्लिप सुना S1 S2 का मैंने पहले सुनाया था, S3 भी इसमें ऐड ऑन हो गया था। तो S3 साउंड जो है, S3 साउंड बहुत वीक साउंड है, ठीक है। नॉर्मली आपको सुनाई नहीं देता है, बहुत ओकेजनली वीक साउंड है। ये S2 के बाद प्रोड्यूस होता है, ठीक है। S2 के बाद प्रोड्यूस होता है। ये कब प्रोड्यूस होता है? इट इज प्रोड्यूस एट द बिगिनिंग ऑफ मिडिल थर्ड ऑफ द डायस्टोल, मिडिल थर्ड ऑफ द डायस्टोल, डायस्टोल के मिडिल थर्ड में ये साउंड प्रोड्यूस होता है S3। इसका ड्यूरेशन कितना होता है? 0.04 सेकेंड्स। S3 कब प्रोड्यूस S3 का ड्यूरेशन कितना होता है? 0.04 सेकेंड्स। उसके बाद ये किस में ज्यादा सुनाई देता है? ये यूथ में हो गया, एथलीट्स में हो गया, प्रेगनेंसी टाइम हो गया, इन सारे फेजेस में ये S3 साउंड बहुत ज्यादा सुनाई दे सकता है। इसका सिग्निफिकेंस क्या है? हम ये S3 साउंड इंडिकेट करता है वेंट्रिकुलर फिलिंग को, यानी कि डायस्टोल की बात करें, ठीक है, तो वेंट्रिकुलर फिलिंग को इंडिकेट करता है। ये कार्डियोमायोपैथी के कंडीशन में सुनाई दे सकता है ज्यादा। तीसरी बात, एओर्टिक एंड मिट्रल रिगर्जिटेशन। रिगर्जिटेशन क्या होता है? बैकफ्लो, ठीक है। तो एओर्टिक रिगर्जिटेशन हो गया या मिट्रल रिगर्जिटेशन हो गया, उस समय S3 साउंड सुनाई दे सकता है। तीसरा हो गया कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस। इस कंडीशन में भी S3 साउंड ज्यादा ऑडिबल होता है। तो ये कंडीशंस के कुछ नाम याद रख लो, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है कि S3 साउंड किन कंडीशंस में सुनाई देता है। तो कार्डियोमायोपैथी के केस में, व्हाट इज दैट, कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस के केस में, या फिर एओर्टिक एंड मिट्रल रिगर्जिटेशन के केस में, ठीक है। तो ये S3 की कहानी। अब हम आगे बढ़ते हैं और हम सुनते हैं एक अगला हार्ट साउंड। अब ये जो अगला हार्ट साउंड है दैट इज नोन एज S4 हार्ट साउंड। तो देखो, जो हम सीक्वेंस हो सकता है सोचे कि S1 आएगा, फिर S2 आएगा, फिर S3 आएगा, फिर S4 आएगा, बट एक्चुअली हार्ट में ऐसा नहीं होता। S1 आएगा, उसके बाद S2 हार्ट साउंड होता है एंड उसके बाद S3 आता है। इतना तो क्लियर सिंपल फिनोमेना है। अब जो S4 हार्ट साउंड है वो S4 एक्चुअली S1 से पहले आता है, ठीक है। तो S4 देन S1 देन S2 एंड देन S3, ये इसका सीक्वेंस पैटर्न चलता है। तो जब हम फोर्थ हार्ट साउंड की बात करते हैं विच इज नोन एज फोर्थ S4, ये बहुत ज्यादा वीक साउंड है, बहुत ज्यादा रंबलिंग साउंड आता है।
ये कब होता है? जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। व्हेन द एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट्स तब सुनाई देता है S4 साउंड। S4 हमेशा S1 के पहले सुनाई देगा और कहाँ सुनाई देता है? एट द कार्डिक एपेक्स, हार्ट के एपेक्स पे। अब इतना तो आपको पता ही होगा, हार्ट का बेस ऊपर होता है और हार्ट का एपेक्स नीचे की तरफ होता है। कहाँ हम स्टेथोस्कोप प्लेस करेंगे वो आगे आपको समझ में आ जाएगा। ओके, S4 साउंड अकर्स ड्यू टू द डिक्रीज्ड स्ट्रेचिंग ऑफ द वेंट्रिकल्स। वेंट्रिकल्स की स्ट्रेचिंग कैपेबिलिटी कम है, उसकी वजह से आपको ये S4 साउंड सुनाई देगा। ठीक है, S4 साउंड कभी भी फिजियोलॉजिकल नहीं होता है। S4 साउंड इंडिकेट क्या करता है? एंड ऑफ वेंट्रिकुलर फिलिंग एंड अकर्स जस्ट बिफोर द फर्स्ट हार्ट साउंड। दूसरी बात, इसका एक और सिग्निफिकेंस है, S4 साउंड अकर्स इन केस ऑफ हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी। ऑलरेडी मैंने S3 का भी आपको बताया था, कार्डियोमायोपैथी था, व्हाट इज दैट, पेरिकार्डाइटिस था। सिमिलरली S4 साउंड भी कब सुनाई देता है? हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी के केस में, सिस्टमिक हाइपरटेंशन के केस में। तो ये सारी कंडीशन से जब हमें S4 सुनाई देगा बिफोर S1। बट एक बार में आप सोचोगे कि आप किसी के चेस्ट पे स्टेथोस्कोप रखोगे आपको सुनाई दे जाए, नो, इट्स नॉट दैट इजी, इट कम्स विद प्रैक्टिस। तो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा वो हार्ट साउंड्स पहले सुनने की कोशिश करेंगे, उससे आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो चलिए अब एक और ऑडियो क्लिप हम सुनते हैं, उसमें हम S4, S1, S2 और S3 तीनों को एक सीक्वेंस में सुनने की कोशिश करते हैं, तो हमें थोड़ा क्लियर होगा। ओके, आई होप आपने ये ऑडियो क्लिप सुना एंड आपको क्लियर हो गया होगा कि S4 का साउंड कब आता है, कैसा आता है, S1, S2 एंड सिमिलरली S3 का भी। ठीक है, अब ये हार्ट साउंड्स को असेस करने के से पहले कुछ की पॉइंट्स है जो हमें याद रखने की जरूरत है। अगर हम S1 और S2 सुनना चाहते हैं, नॉर्मल हार्ट साउंड सुनना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में पेशेंट को सिटिंग पोजीशन या फिर सुपाइन पोजीशन में आप रख सकते हो एंड डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप से हम सुन सकते हैं। जब हम S3 और S4 हार्ट साउंड्स की बात करते हैं या मिट्रल मर्मर्स की बात करते हैं, तो उस कंडीशन के केस में पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा लेफ्ट साइड या लेफ्ट लेटरल पोजीशन दिलानी है आपको, और बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से आप इस हार्ट साउंड को सुन सकते हो। अगर पेशेंट को आयोटिक एंड पल्मोनरी मर्मर्स आपको सुनना है, पेशेंट की आयोटिक एंड पल्मोनरी मर्मर्स सुनना है, उस केस में पेशेंट को सिटिंग पोजीशन में आए, थोड़ा सा बेंड हो एंड एक्सहेल करे पेशेंट, तब आप डायफ्राम से उस हार्ट साउंड को भी सुन सकते हैं। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, अब आपको ये पिक्चर दिख रहा है स्क्रीन पे, राइट? इस स्क्रीन पे जो पिक्चर है उसे आपको क्लियर समझ में आ रहा है। ए स्टैंड्स फॉर आयोटिक, यानी कि आपको स्टेथोस्कोप कहाँ प्लेस करोगे तब आपको आयोटिक मर्मर सुनाई देगा। पी यानी कि पल्मोनिक के केस में आप कहाँ प्लेस करेंगे अपना स्टेथोस्कोप कि आपको पल्मोनिक मर्मर सुनाई दे। नेक्स्ट इज अर्ब्स पॉइंट, चौथा आता है ट्राइकस्पिड पॉइंट एंड पांचवा आता है मिट्रल पॉइंट। ये 5 एरियाज हैं जो हमें बिल्कुल याद कर लेने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है हार्ट साउंड्स को असेस करने के लिए। सबसे पहला आता है आयोटिक एरिया, दूसरा आता है पल्मोनिक एरिया, तीसरा आता है अर्ब्स पॉइंट, चौथा आता है ट्राइकस्पिड एरिया एंड पांचवा विच इज वेरी एसेंशियल दैट इज नोन एज मिट्रल या फिर एपिकल एरिया। तो ये पांचों एरियाज आप बिल्कुल याद रख लीजिएगा। तो जो सबसे पहला है एओर्टिक एरिया कहाँ आपको प्लेस करना है? ऑन टू द राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे आप प्लेस करेंगे तो आप एओर्टिक मर्मर को असेस कर सकते हैं। सेकेंड पल्मोनिक के लिए आपको कहाँ रखना है? जस्ट बगल में, यानी कि लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। तो राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में एओर्टिक मर्मर के लिए, लेफ्ट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में पल्मोनरी मर्मर के लिए, पल्मोनिक एरिया के लिए। तीसरा दैट इज नोन एज अर्ब्स पॉइंट के लिए बेस्ट प्लेस टू हियर द S1 एंड S2 इट इज अर्ब्स एरिया एंड ये कहाँ फील होता है? ऑन टू द लेफ्ट साइड थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट की थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पे अर्ब्स पॉइंट आता है या अर्ब्स एरिया आता है। चौथा आता है ट्राइकस्पिड एरिया के लिए आता है फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस। तो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस के लिए आ गया आपका ट्राइकस्पिड एरिया एंड फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे आता है हमारा मिट्रल एरिया, जिसको हम एपिकल पल्स भी आप यहाँ पे असेस कर सकते हो एट द एपेक्स ऑफ द हार्ट। तो ये थे 5 एरियाज और पांचों एरियाज के लिए आपको स्टेथोस्कोप कहाँ प्लेस करना है ये भी मैंने आपको क्लियरली बता दिया है। इस चीज को बिल्कुल याद रख लेना। इस पिक्चर में एक और पिक्चर आपकी स्क्रीन पे है, इस पिक्चर में भी आपको स्टेथोस्कोप का प्लेसमेंट एंड कहाँ प्लेस करना है ये आपको क्लियरली दिख रहा है। आप वीडियो पॉज करके इसको देख सकते हो ध्यान से और नोट डाउन कर सकते हो।
आगे के हम किसी वीडियो में ज़रूर से हमारे हार्ट की जो एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, जैसे एओर्टिक स्टेनोसिस का, रिगर्जिटेशन का, मिट्रल रिगर्जिटेशन का, इन सारे हार्ट साउंड्स के ऊपर भी हम ज़रूर वीडियो बनाकर लेकर आएंगे। पर अभी के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा तो डू शेयर इट विद अदर्स, डू हिट द लाइक बटन, डू लीव योर वैल्यूएबल कमेंट्स एंड डोंट फॉरगेट टू कम बैक टू माय चैनल।